दो बेटे में से छोटे को दुलार किया जाता है लेकिन बड़े को नहीं। बड़ा बेटा उदास रहता है। एक बार बड़ा बेटा गाड़ी ले लेता है तो उसकी माँ छीन कर छोटे को दे देती है। बड़े को गुस्सा आ जाता है। वो मिर्ची लाकर छोटे के मुंह में डाल देता है। छोटा रोने लगता है। ये सब मम्मी देख रही होती है। वो गुस्से में ये बात उसके पापा को बताती है। उसके पापा बड़े बेटे को घर से निकल देते हैं। बेचारा रोता हुआ और बारिश में भीगता हुआ चला जाता है।